हॉट न्यूज में अब बात करते हैं बॉलीवुड एक्टर गोविंदा की, जिनके साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो गया है। हुआ ये कि गोविंदा अपनी लाइसेंस्ड गन को केस में रख रहे थे, तभी मिसफायर होने की वजह से गोली उनके पैर में लग गई। इस हादसे के तुरंत बाद उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। उनके मैनेजर का कहना है कि चोट सिर्फ उनके पैर में आई है और भगवान की दया से फिलहाल सब कुछ ठीक है। ये खबर आने के बाद से ही फैंस गोविंदा की सेहत को लेकर परेशान हैं। हाल ही में कश्मीरा शाह भी पहुंची हॉस्पिटल में गोविंदा से मिलने के लिए।